हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास फ्री डिश है रिपेयर होने के लिए। और हम इसको चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। यहाँ सप्लाई देने के बाद भी यहाँ इंडिकेशन नहीं आ रहा है। मैं इसको सप्लाई से कनेक्ट करता हूँ। देखिए इसमें कोई इंडिकेशन नहीं है। इसको ओपन करते हैं। इसमें आईसी लगी है वाइपर 22 है, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। इसमें वाइपर 22 आईसी लगी है, वो फटी हुई है और इसका कैपेसिटर भी फटा हुआ है। दस वोल्ट 470 ओम का कैपेसिटर है जो कार्ड से निकला हुआ है। इसकी हम पावर सप्लाई चेंज करते हैं।